Hello, my dear students. Welcome to our free dental guide campaign. We will provide you free education for dental subjects. We will be helping you to pass final year BDS, third year BDS, first year, second year, as well as an internship. You will be guided to prepare for NEET MDS. After passing BDS, if you are finding any difficulty in any dental exam, you can comment us. We will be guiding you for any competitive exam, any interviews of dental subjects. After your BDS course, we are AI Medical Dental Academy. We provide you help and support on passing dental exams, not only dental but also for competitive exams. If there is any GK involved, if there is any language involved, we'll be providing you support. In the previous lectures, we have discussed about orthodontics. What are the basics or what are the basic questions you have to study? In today's lecture, we will be discussing about growth and development. These questions are just to get a short aspect on your topic. On growth and development, it is not that you have to mug up all the thing. You have to just understand the concept. How does the growth happen, or how does the growth happen of maxilla, mandible? How does the arch is there? So, depending upon this growth, we will be having various occlusion, malocclusion, various things will be dependent on this growth and development. Okay, so this is in short a revision of anatomy we have discussed in embryology in our first year BDS. So, today's topic is about growth and development. In sometimes exam, we can see that question will be written as endochondral ossification. Okay, so what is this? You remember this, endo means inside, chondral means cartilage. Okay, so now what happens during development? There will be compression. Okay, and due to this compression, endochondral bone will be formed. Okay, so in this way you have to write, due to compression endochondral bone will be formed. Okay, now endochondral bone will be formed due to compression, and where they will be found? All the movable joints and cranial base of the cranium. Okay, two locations are there, joints as well as cranial base. Now how does this endochondral bone formation occur? First of all, mesenchymal cells, okay, cells able to get converted into this bone. The first cells get condensed at the area of bone formation. Okay, now what is this mesenchymal cells? They are the cells which have the ability to differentiate into different cells depending upon the tissue to form. We don't know exactly in what they will be converting, or they will be transforming, or they will be differentiating. Okay, here for endochondral bone formation, they will be differentiating into chondroblast. Okay, because we want to go for cartilage formation or endochondral bone formation. Okay, so just remember that first of all, mesenchymal cells will be there. So we will be underlining important points. They will be condensing, then differentiate into chondroblast, and then they start to form hyaline cartilage. Okay, afterwards, as the differentiation of cartilage cells move towards metaphysic. Okay, you just go with this basic. First of all, mesenchymal cells, then they turn into chondroblast, then they lay out hyaline cartilage, then they arrange into the following zones. First is rhizozone,
then proliferative zone, zone of maturation, zone of calcified matrix. Okay, now see, first we discussed that we will be going for mesenchymal cell differentiation. Okay, first of all, what will happen? Mesenchymal cell gather. Okay, then what will happen? They will go with differentiate into chondroblast. Then they form hyaline cartilage. Okay, afterwards four layer will be found, or four zones will be found. We will discuss that. First zone is reserve. We just remember the name and you can understand that it is close to epiphyseal end and consists of small chondrocytes. What are these small chondrocytes? These are the cells responsible for forming cartilage. Okay, then proliferative zone. In this, there will be proliferation of all these cartilage forming cells. Then zone of maturation and zone of hypertrophy. After these chondrocytes develop hyaline cartilage, they will go with maturation and hypertrophy. Then calcified matrix, they will, this hyaline cartilage in the initial stages will be not calcified. After that, calcification occurs and there will be calcification of this matrix. Okay, so four layers: reserve, proliferative, maturation, and then calcified. Now what happens if you don't remember exact things? Okay, so you just write whatever I am explaining you. Mesenchymal cell, then what happens? Differentiation, chondroblast, hyaline cartilage, then four layers: reserve, proliferation, then calcified. Okay, fourth one is maturation. Reserve, proliferation, maturation, and calcified. Reserve, proliferation, maturation, and calcified. So you just remember in this way. If growth or endochondral ossification question is asked, I will be explaining these points. Okay. Now afterwards, there will be various changes. Blood vessels will be there, osteogenic cells will be there, then osteogenic cells become osteoblast, then they form the calcified matrix, osteoblast then become osteoid. Okay, now osteoid becomes calcified to form lamella of bone, and then lamina of bone goes for calcification, and lastly endochondral ossification takes place. Okay, तो ये लोगों ने कुछ नहीं बताया, अभी मैं आप ये आपको फिर से समझा देता हूँ. पहले तो मेसेनकाइमल सेल गैदर होंगे, वो डिफरेंशिएट होंगे कॉन्ड्रोब्लास्ट में, फिर हाइलाइन कार्टिलेज आएगा. एक कार्टिलेज के ऊपर चार जोन आएगा, कौन कौन से? रिजर्व जोन, प्रोलिफरेशन जोन, मैचुरेशन और कैल्सिफाइड वाले. ठीक है, फिर क्या आएगा? फिर वहाँ पे जाके ब्लड वेसल्स आएगी, कनेक्टिव टिश्यू आएगा और ऑस्टियोब्लास्ट वहां पे फॉर्म होंगे. वो क्या करेंगे? ऑस्टियोइड को फॉर्म करेंगे, लैमेला ऑफ बोन बनाएंगे, फिर उसका कैल्सिफिकेशन हो जाएगा और ऐसे बोन बन जाएगा. तो ये प्रोसेस को बोलते हैं एंडोकॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन. ठीक है, कैसे वो बोन बनता है वो चीज. नाउ इम्पोर्टेंस ऑफ एंडोकॉन्ड्रल ऑसिफिकेशन. ओके, क्या है? तो जो भी पहले कार्टिलेज बना था ना, वो एक ग्रोथ सेंटर की तरह एक्ट करेगा. उसके ऊपर बार बार चीज नई नई आती रहेगी कैल्सिफिकेशन, और वो ग्रोथ होती रहेगी. ठीक है, फिर कार्टिलेज का जो ग्रोथ है वो हैवी प्रेशर एरियाज में भी हो सकता है. ओके,
और वो प्रेशर के साथ एडेप्ट होता है, तो वो एक एडवांटेज है, वो टूट नहीं जाएगा। ठीक है, फिर लीनियर ग्रोथ टेक्स प्लेस विच अलाउ लेंथनिंग ऑफ बॉन्स। ठीक है, बॉन की ग्रोथ होगी ना वो लीनियर ज़्यादा रहेगी, तो लेंथ भी बॉन की बढ़ेगी। तो एंडोकोंड्रल ऑसिफिकेशन का शॉर्ट नोट आया है, तो आपको ये थोड़ी चीज़ डिटेल में नहीं लिखना है, शॉर्ट में ही आपको लिखना है, क्योंकि 5 मार्क के लिए आपको 12 या 15 मिनट से ज़्यादा लिखना नहीं है। अब ग्रोथ स्पर्ट्स क्या है? गुजराती में बोलते हैं या हिंदी में बोलते हैं दौरा पड़ना ग्रोथ का। ठीक है, ग्रोथ कभी कभार ऐसा बूस्ट होगा ना आपको पता ही नहीं चलेगा। ठीक है, तो ये लोग ऐसा बता रहे हैं, ग्रोथ हर बार एक ही नहीं होती, सडन इंक्रीज होती है कभी कभार, उसको बोलते हैं ग्रोथ स्पर्ट्स। वो क्यों होता है? तो हॉर्मोन अलग अलग आते हैं, हॉर्मोन के रोल्स भी अलग अलग होते हैं, तो डिपेंडिंग अपॉन द हॉर्मोन सेक्रेशन वी हैव डिफरेंट ग्रोथ स्पर्ट्स। नाउ टाइमिंग ऑफ ग्रोथ स्पर्ट्स। ठीक है, तो ये थोड़ा इजी क्वेश्चन है, आपको तो खाली यही याद रखना है कब कब टाइम बढ़ता है। तो जस्ट बिफोर बर्थ। ठीक है, तो जब चाइल्डहुड होता है तो 3 साल की एज तक ग्रोथ लिमिट होती है। ठीक है, फिर मिक्स्ड डेंटिशन में ग्रोथ आता है। ठीक है, बॉयज जब होते हैं उनमें 8 to 11 ईयर्स में ग्रोथ स्पर्ट आता है, गर्ल्स में थोड़ा ज़्यादा आ जाता है 7 to 9 ईयर्स में। ठीक है, तो ये एज में या ये टाइम पर ग्रोथ थोड़ी ज़्यादा रेस या ग्रोथ थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। ठीक है, और प्यूबर्टी से पहले, ठीक है, बच्चों को 14 से 16 में आता है ग्रोथ स्पर्ट, और लड़कियों को 11 से 13 साल में आता है। ठीक है, अब खाली आपको ये टाइम ड्यूरेशन ही याद रखना है कब कब आता है वो, और उसका इम्पोर्टेंस। तो इम्पोर्टेंस तो आपको पता ही है कि ग्रोथ स्पर्ट ठीक होगी तो अच्छी तरह से ग्रोथ होगा, अच्छी तरह से ऑक्लूजन होगा, अच्छी तरह से हम पेशेंट को चेक भी कर सकते हैं। ग्रोथ अगर ठीक से हुई नहीं, ठीक है, वो जब पूरी हो जाती है तब हम उसको सर्जरी से भी करेक्ट कर सकते हैं। तो ज़्यादातर केस में लोग क्या बोलते हैं कि ऑर्थो की ट्रीटमेंट जो होती है ना वो बिफोर 18 ईयर्स कर देना है। ठीक है, क्योंकि उसके बाद ग्रोथ स्पर्ट आता नहीं है, तो उससे पहले जितने भी हो सके उतना ग्रोथ स्पर्ट का एडवांटेज लेकर हमको ऑर्थो की ट्रीटमेंट करनी चाहिए। ठीक है, अब तीसरा क्वेश्चन है, डिफाइन ग्रोथ। ग्रोथ स्पर्ट्स क्या है और कैसे यूजफुल है? तो यहाँ पे तो खाली आपको डेफिनेशन ही याद रखनी है, 2-3 याद रख लेना है। ठीक है, इंक्रीज इन साइज, एनी चेंज इन मॉर्फोलॉजी, फिर जो भी इजी लगे वो आपको याद रख लेना है। ठीक है, और ग्रोथ स्पर्ट्स का क्वेश्चन अभी तो हमने आगे ही पूरा किया है। राइट शॉर्ट नोट ऑन ग्रोथ कर्व्स। ठीक है, तो ये लोग क्या करेंगे, एक चार्ट होता है ये लाइन ग्राफ। ठीक है, तो कोई यहाँ यहाँ ऐसे ग्रो होगा, कोई धीरे धीरे होगा, कोई जल्दी हो जाएगा, फिर ऐसे होगा, तो ऐसे अलग अलग टिश्यू के ग्रोथ कर्व्स होते हैं। ये दिया है स्कैमोन ने, इसलिए बोलते हैं स्कैमोन्स ग्रोथ कर्व। ठीक है, तो अभी ये लोगों ने क्या क्या क्लासिफिकेशन दिया है, 4 टाइप्स में डिवाइड किया है ग्रोथ कर्व्स को। एक है लिम्फोइड टिश्यू, दूसरा है नर्वल न्यूरस और नर्वस, तीसरा जनरल और चौथा जेनाइटल। ठीक है, चारों के अलग अलग ग्राफ होंगे। ठीक है, तो लिम्फोइड टिश्यू का क्या समझाया है, वो पहले 200 तक वो चला जाएगा। ठीक है, तो ग्रोथ ऐसे होगी, फिर वो धीरे धीरे कम होगा ऐसे। ठीक है, अगर ये ग्राफ है। ठीक है, फिर स्कैमन्स ग्रोथ कर्व में न्यूरल टिश्यू जो होगी वो जल्दी से रैपिड हो जाएगी। ठीक है, 6 to 7 ईयर्स में, तो उसका भी ग्रोथ ऐसा ही होगा, फिर वो कॉन्स्टेंट हो जाएगा। ठीक है, इनिशियली। फिर जनरल टिश्यू, ठीक है,
तो वो धीरे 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 बढ़ेगा ऐसे। और जो जेनेटल टिश्यू है ठीक है, वो बीच में बढ़ेंगे प्यूबर्टी के टाइम, फिर वो कम हो जाएंगे। ठीक है, तो ये कर्व आपको ड्रॉ करके समझा सकते हो। ठीक है, ऐसे करके आप समझा सकते हो, ग्राफ ड्रॉ करना है। ठीक है, फिर आपको बताना है कि नर्वस जो लिम्फो टिश्यू थी वो ग्रो हो जाती है, फिर धीरे धीरे वैसे होता है, नर्वस टिश्यू भी ऐसे हो जाती है, फिर भी ऐसे होती है, फिर जनरल ग्रोथ ऐसे होता है, प्यूबर्टी वाला ग्रोथ ऐसे होता है। ठीक है, जब प्यूबर्टी आती है ना तब, तो ऐसा डायग्राम आपको एग्जाम में ड्रॉ करना है। ठीक है, तो आपको मैंडिबल का भी ग्रोथ अलग अलग आएगा, सब टाइप के ग्रोथ आपको थोड़े याद रखने हैं। अब सेफ्टी वॉल मैकेनिज्म क्या है? सेफ्टी वॉल मैकेनिज्म क्या है कि हमको या किसी को प्रॉपर ऑक्लूजन मेंटेन हो जाए, इसलिए नेचर थोड़ा अटेम्प्ट करता है। ठीक है, नेचुरल फेनोमेनन है, नेचुरल फेनोमेनन है जो ऑक्लूजन को मेंटेन करने के लिए होता है। तो वो क्या होता है, तो मैक्सिलरी इंटरकेनाइन विड्थ। ठीक है, जो कैनाइन होता है एक और दूसरा, इसकी इंटरकेनाइन विड्थ होती है ना, वो क्या करेगा, मैंडिबल को कंपेंसेट करने के लिए वाल बना देगा। ठीक है, वो क्या, उसका मतलब क्या हुआ कि जो यहाँ से यहाँ कैनाइन की जो लेंथ है ना वो चेंज होती रहेगी, और उसके हिसाब से हॉरिजॉन्टल ग्रोथ की और लैप हम कर देंगे। ठीक है, देखो 3D में समझा देता हूँ, ये आर्च है अपर की, यहाँ कैनाइन है और यहाँ कैनाइन है। ठीक है, तो नीचे मैंडिबल होगा ना, वो थोड़ा अंडर होगा, फिर यहाँ ग्रोथ हो गए ना बाहर, फिर भी वो कैनाइन इतने बाहर होंगे ना, उसको ये ग्रोथ होगी मैंडिबल की बाहर, फिर भी वो कंपेंसेट कर देंगे, मैंडिबल की ग्रोथ से वो टीथ बाहर नहीं आएंगे। तो इसको बोलते हैं सेफ्टी वॉल की तरह वो एक्ट करते हैं। ठीक है, ऐसा भी बोल सकते हो कि ऊपर के जो कैनाइन वाले दांत है ना वो नीचे के मैंडिबल को ग्रो होने से थोड़े अटकाते हैं, जब तक वो ऑक्लूजन में प्रॉपर नहीं आते। ठीक है, तो यही आपके लिखना है कि इंटर कैनाइन जो आर्क विड्थ है ना मैक्सिलरी की, वो नीचे के मैंडिबल को लिमिट करता है। ठीक है, फिर इंटर कैनाइन विड्थ की सिग्निफिकेंस, तो यही आपको समझाना है कि वो सेफ्टी वॉल की तरह काम करते हैं, उसकी विड्थ जो होती है ना वो मैंडिबल को लिमिट करेंगे और ऑक्लूजन में प्रॉपर लाएंगे। ठीक है, अब सिंकोन्ड्रोसिस वो क्या है, हमने पहले पढ़ा एंडोकोन्ड्रल। ठीक है, कार्टिलेज के अंदर से बोन ग्रो होता है। ठीक है, फिर वो ऊपर ऊपर डिपॉजिट होगा, बोन बन जाएगा। अब सिंकोन्ड्रोसिस क्या है, ठीक है, तो यहाँ पे ये लिखा है कि जो ज्यादातर बेस है ना बोन्स का वो कार्टिलेजनस बोन से बना है। ठीक है, तो अब जो दो बोन होगा एक दूसरे के साथ जुड़ेंगे, तो बीच में थोड़ा सा कार्टिलेज भी होगा और सूचर भी होगा। ठीक है, तो वो जो दो बोन के बीच में जगह होती है ना उसको बोलते हैं सिंकोन्ड्रोसिस। ठीक है, वहां से कार्टिलेज, वहां पे दोनों साइड पे कार्टिलेज होता है। अब कौन कौन से ऐसे नाम है, तो स्पिनोइड बोन और ऑक्सीपिटल बोन के बीच जो है उसको बोलते हैं स्पिनो ऑक्सीपिटल, फिर इंटरस्पिनोइडल, स्पिनोइथमोइडल और इंट्रा ऑक्सीपिटल। ठीक है, जो भी बेस ऑफ स्कल पर बोन पाए जाते हैं ठीक है, उसके बीच में ये सिंकोन्ड्रोसिस होता है। ठीक है, तो अब ये चारों के चार आपको समझाना है। स्पिनो ऑक्सीपिटल जो होगा वो स्पिनोइड और ऑक्सीपिटल के बीच होगा, वो ग्रोथ कार्टिलेज होगा प्रिंसिपल वाला, कब, चाइल्डहुड के टाइम वो क्रेनियल बेस को ग्रो करवाएगा, वो 12 से 15 साल तक एक्टिव रहता है। ठीक है, फिर वो फ्यूज हो जाता है। ठीक है,
यही आपको शॉर्ट में समझा देना है, ठीक है। सारे कौन सिंक कॉन्ड्रोसिस आपको थोड़े थोड़े दो तीन सेंटेंस आपको लिख देने हैं, ठीक है। एक तो कॉमन यही है कि जो नाम होता है वो सिंक कॉन्ड्रोसिस उस दोनों के बीच होता है, स्पिनोइथमॉइडल होगा तो स्पिनोइड बोन और इथमॉइडल बोन के बीच होगा, ठीक है। अब आता है इंटरस्पिनोइड, तो दो स्पिनोइड के बीच वो पाया जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चंस इतने ज़्यादा इम्पोर्टेंट है नहीं, लेकिन आपको ओवरव्यू होना चाहिए, ठीक है, ताकि आप 5 मार्क का क्वेश्चन आए फॉर एग्जाम्पल शॉर्ट नोट, तो आपको 10 या 15 मिनट तक लिखना है, ठीक है। इसीलिए ये आपको पीडीएफ खाली पढ़नी है, रटनी नहीं है, जो जो मेन चीज़ आपको लगे वो थोड़ा याद रखना है। अब प्रॉफिट के हिसाब से, प्रॉफिट ऑथर है, ग्रोथ स्टडी करने के लिए कौन कौन से अप्रोच है, तो मेजरमेंट अप्रोच और एक्सपेरिमेंटल अप्रोच, ठीक है। तो मेजरमेंट अप्रोच में क्या है, जब ग्रोथ होती है तो हमको वेरियस मेजरमेंट करना होगा, क्रेनियोमेट्री, क्रेनियम की मेजरमेंट, सारे सब मेजरमेंट अलग अलग करना है, ठीक है। और दूसरा है एक्सपेरिमेंटल अप्रोच, ठीक है, उसमें आपको देखना है कि कोई एक्सपेरिमेंट करोगे, ठीक है, तो वो कैसे ग्रोथ होगी, किससे बढ़ेगी कम होगी, वाइटल स्टेनिंग से भी पता चलेगा कि ग्रोथ है कि नहीं, ठीक है। ऐसे अलग अलग टाइप से पता चलेगा। तो एक मेजरमेंट वाला है ग्रोथ का चेकिंग और एक एक्सपेरिमेंटल, ठीक है। अब आता है वेरियस मेथड्स ऑफ ग्रोन बोन, ठीक है, वेरियस मेथड्स ऑफ बोन ग्रोथ एंड डिस्कस फैक्टर्स अफेक्टिंग। तो मेथड्स ऑफ बोन ग्रोथ किसने दिया है, प्रॉफिट ने, ठीक है। कौन कौन से दिया है, पहले तो मेजरमेंट हमको करना है क्रेनियोमेट्री, सब मेजरमेंट की टेक्निक अभी हमने जो डिस्कस की ऊपर वही, और एक्सपेरिमेंटल भी दिया है, ठीक है। तो अब कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं वो आपको लिखने हैं, ठीक है। तो ये तो थोड़े कॉम्प्लिकेशन, मतलब ये इजी फैक्टर्स है, क्यों, क्योंकि अगर आपको पूछे कि भाई बॉडी के ग्रोथ में कौन कौन से फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं, तो आपको तो पता ही होगा, पहले आएगा जेनेटिक, फिर हॉर्मोन, फिर न्यूट्रिशन, तो ऐसे करके बहुत सारे फैक्टर्स आप बना सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ लिखा है ना, साइकोलॉजिकल, क्लाइमेट, रेस, ग्रोथ हॉर्मोन्स, बहुत सारी चीज़ें फैक्टर्स अफेक्ट करेगी ग्रोथ को। अब आता है मैकेल्स कार्टिलेज, ठीक है। तो ये लोग क्या करते हैं, जब हेड एंड नेक का डेवलपमेंट होता है ना, तो अलग अलग ब्रेंकियल आर्च हो जाते हैं, ठीक है। तो अलग अलग ब्रेंकियल आर्च होती है ना, उसमें एक नर्व होती है अलग से, एक कार्टिलेज होता है और एक मसल होता है, मसल्स होते हैं जो ये नर्व्स उसको सप्लाई करती है। तो एक ब्रेंकियल आर्च का कंपोनेंट्स मैंने आपको बता दिया, ठीक है। तो अभी फर्स्ट ब्रेंकियल आर्च जो है ना, उसको बोलते हैं मैकल्स कार्टिलेज, ठीक है। तो अभी मैंने बताया कि कोई नर्व इन्वॉल्व होगी, तो कौन सी नर्व इन्वॉल्व है, मैंडिबुलर नर्व। अब मैंडिबुलर नर्व जो इन्वॉल्व है वो किसको सप्लाई करेगी, तो मसल्स ऑफ मेस्टिकेशन को, ठीक है। तो यहाँ पे हमको मसल्स मिल गए, नर्व मिल गए मैंडिबुलर नर्व, और कार्टिलेज, उसमें मैकेल्स कार्टिलेज आता है। मैकेल्स कार्टिलेज अभी क्या करेगा, तो जो मेलियस और इंकस है उसको बनाएगा, ठीक है। तो आपको यही लिखना है कि ये मैकेल्स कार्टिलेज है ना, वो एक कार्टिलेज है, अच्छा, वो ऑर्टिक कैप्सूल से आता है, फिर मैंडिबल की ग्रोथ को गाइड करता है, वो लास्ट में मेलियस में कन्वर्ट हो जाता है, और मेलियस और इंकस दोनों वहाँ से बनते हैं, ठीक है। तो आपको अभी तक ये अभी पता चल जाना चाहिए कि जब भी बोन फ्लो होता है ना, तो पहले कार्टिकल का बेज आता है, उसके ऊपर फिर बोन कैल्सिफाइड होता है धीरे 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 धीरे, ठीक है, ऐसे ऐसे करके।
ऐसे बोन बनता है, ठीक है। तो मैकेल्स कार्टिलेज भी ऐसा ही कार्टिलेज है, उसके ऊपर मैंडिबल बनेगा और मेलियोसिंकस भी बनेगा, ठीक है। और मिजेन तो सिफालोकोडल ग्रोथ का मीनिंग ये हुआ कि जो हेड होता है और फीट, उसका रेशियो ऑफ ग्रोथ कैसा होता है, ठीक है। जो हेड होता है बर्थ के टाइम ज्यादा होता है और लिम्ब्स छोटे छोटे होते हैं और ट्रंक भी छोटा होता है, ठीक है। फिर हेड छोटा हो जाएगा, ट्रंक बड़ा हो जाएगा, लेग्स भी ज्यादा हो जाएंगे। तो ऐसे आपको समझाना है सिफालोकोडल ग्रेडियंट, ठीक है। ऐसे फिर आता है एन्यूमरेट थियरीज ऑफ ग्रोथ, ठीक है। अब थियरीज ऑफ ग्रोथ तो आपको पता ही है, अलग अलग थियरी आएगी। पहले तो डिपेंडिंग अपॉन द एरिया ग्रोथ की थियरी से, एरिया के ऊपर जहां पे ग्रोथ सेंटर होता है, तो पहले आएगा जेनेटिक थियरी, सूचर डोमिनेंस, फंक्शनल मैट्रिक्स, कार्टिलेजिनस थियरी, ठीक है। फिर आएगा थोड़ी थोड़ी हाइपोथेसिस होती है, बहुत सारे साइंटिस्ट ने अलग अलग हाइपोथेसिस दिया हुआ है। एक वॉन लिंबोग ने दिया है, साइबरनेटिक ने दिया है, हंटर एंड एनलो ने दिया है, और एक फंक्शनल मैट्रिक्स दिया है, ठीक है। तो दो तरह दो टाइप से हम ग्रोथ की बता सकते हैं, ठीक है, थियरीज ऑफ ग्रोथ। पहले एरिया के हिसाब से, ठीक है, जेनेटिक, सूचर वाली, फंक्शनल मैट्रिक्स और कार्टिलेज, ठीक है। और दूसरा है हाइपोथेसिस, वो अलग अलग साइंटिस्ट ने दिया हुआ है।
अब फंक्शनल मैट्रिक्स थ्योरी कभी कभार आ सकती है, ठीक है। तो फंक्शनल मैट्रिक्स ऐसे बता रहे हैं कि कोई भी स्केलेटल टिश्यू और ऑर्गन का डेवलपमेंट और मेंटेनेंस जो होता है ना, वो कोई ना कोई इवेंट पहले हो जाती है, ठीक है। कोई बोन्स बिना की टिश्यू, नॉन स्केलेटल टिश्यूज, ऑर्गन्स और फंक्शनल स्पेसेस, ठीक है। ये थ्योरी ऐसे बता रहा है कि कोई बोन बनता है, ठीक है, तो बोन कैसे बनेगा, कैसे ग्रोथ होगा, कैसी पोजीशन लेगा, तो वो कैसे डिसाइड होगा, तो वो ऐसे डिसाइड होगा कि वो बोन बनने से पहले जो भी टिश्यूज है, ऑर्गन्स है और स्पेसेस है, उसके बीच में कोई ना कोई इवेंट हो जाएगी। वो इवेंट ऐसी होगी कि वो फिर बोन के डेवलपमेंट को गाइड करेंगे, ठीक है। शॉर्ट में आप ये लिख सकते हो कि जो नॉन स्केलेटल टिश्यूज है, ठीक है, फंक्शनल मैट्रिक्स थ्योरी क्या है, तो नॉन स्केलेटल टिश्यूज के अंदर कुछ इवेंट्स होती है, उससे स्केलेटल टिश्यूज का डेवलपमेंट होता है, ठीक है, वो फंक्शनल थ्योरी है। अब फंक्शनल क्रेनियल कंपोनेंट क्या है, ठीक है, तो यही आपको बार बार दिखना है कि जो भी नॉन स्केलेटल टिश्यूज के फंक्शन है, ठीक है, उससे आपको ये बार बार होता है गाइडेंस स्केलेटल टिश्यूज को फॉर्म होना, ठीक है। अब ये लोग ऐसे बता रहे हैं कि टिश्यू और स्पेसेस, ठीक है, जो कॉमन फंक्शन करता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं फंक्शनल क्रेनियल कंपोनेंट, ठीक है। जैसे कि कोई आवाज सुनने का प्रोसेस, तो जो भी टिश्यू आप उसको सपोर्ट करती है, जो भी स्पेस उसको सपोर्ट करती है, उसको हम इन्वॉल्व करेंगे फंक्शनल क्रेनियल कंपोनेंट में, ठीक है। तो ये सारी जो चीजें है ना, वो आपको थोड़ा रटना पड़ेगा। फंक्शनल मैट्रिक्स क्या है, नॉन स्केलेटल टिश्यू उसकी इवेंट के कारण स्केलेटल टिश्यूज का ग्रोथ होगा, उसका डेवलपमेंट होगा, ठीक है, यही आपको समझाना है बार बार, ठीक है। फिर आता है थियरीज ऑफ ग्रोथ। अभी हमने समझाया थियरीज ऑफ ग्रोथ क्या है, एक तो एरिया के हिसाब से और दूसरा है थियरीज के हिसाब से, ठीक है, थियरी या हाइपोथेसिस, अलग अलग साइंटिस्ट ने अलग अलग हाइपोथेसिस दिया हुआ है, ठीक है। फिर ग्रोथ स्पर्ट और थियरीज ऑफ ग्रोथ समझाए, ये भी हमने पढ़ लिया। ग्रोथ स्पर्ट क्या है, सडन इंक्रीज इन ग्रोथ हो जाएगा, और थियरीज ऑफ ग्रोथ अभी आपको समझाया बेस्ड ऑन दिस हाइपोथेसिस और बेस्ड ऑन थियरीज, ठीक है। अब ग्रोथ पैटर्न, ठीक है, उस पर शॉर्ट नोट लिखना है। तो अभी एक बात समझिए, कोई भी क्वेश्चन आए तो अभी तो आपको ग्रोथ का डेफिनेशन आ गया, ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का एंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन आ गया, ग्रोथ की थीरीज आ गई, फंक्शनल मैट्रिक्स थीरी आ गई। तो ये तीन चार चीज आप अगर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का कोई क्वेश्चन आता है तो आपको यही लिख देना है, क्योंकि आप जितना ज्यादा पढ़ोगे उतना आप कंफ्यूज होगे, और ये इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है नहीं, ठीक है। ग्रोथ साइट और ग्रोथ कर्व, वो सब आपको एक कॉमन फॉर्मेट बना देना है, ठीक है। ग्रोथ सेंटर क्या होगा, तो अभी हमने आपको बताया कि पहले कोई कार्टिलेज बन जाएगा, उसके ऊपर ग्रोथ चालू हो जाएगा बोन का, तो ये जो होगा बीच वाला उसको बोलते हैं ग्रोथ सेंटर, ठीक है। तो ऐसे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में कुछ नहीं, ये पीडीएफ में आपको भेज रहा हूँ, आप शांति से उसको स्टोरी बुक की तरह पढ़ लेना, और ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के बारे में कोई भी क्वेश्चन आए तो उसको आपको शॉर्ट में लिख देना है, ठीक है। तो गाइस, हमने जो भी पढ़ा आज वो बहुत ही ईजी था, थीरीज आपको याद रखनी है, फंक्शन मैट्रिक्स का इक्वेशन आ सकता है, ग्रोथ ऑफ ग्रोथ थीरीज भी आ सकती है, एंडोकॉन्ड्रियल ऑसिफिकेशन भी आ सकता है, तो आपको इस तरह से ही आपको एग्जाम में लिखना है और शॉर्ट में बना के
नोट्स आपको लिखकर याद रखना है, ठीक है। तो गाइस, अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी दिक्कत हो समझने में, तो आप हमको कमेंट करके बता सकते हो। हमारी जो वेबसाइट है उसकी लिंक दी गई है, उस पर आप जाकर सारे स्टफ मटेरियल मिल जाएंगे आपको, डेंटल के सारे सब्जेक्ट के स्टडी मटेरियल मिल जाएंगे, टेस्ट सीरीज भी मिल जाएगी नीट एमडीएस की, ऑल स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन की एग्जाम मिल जाएगी। तो गाइज, प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब अवर चैनल। इफ यू आर नॉट प्रेस द बेल आइकन, प्लीज प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू कैन रिसीव नोटिफिकेशन इन द अपकमिंग फ्यूचर। हैव अ नाइस टाइम गाइज, बाय बाय, गुड नाइट।